अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, अनदर डे अनदर क्विक रेसिपी इन योर वे। आज हमारे किचन में हम आपको बनाना सिखा रहे हैं नान। 3 तरह से बनाएंगे इसको, प्लेन नान, गार्लिक नान और चीज़ नान। और यहाँ पर मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स बता दूँ जो हमने आज इस्तेमाल करने हैं। हमारे पास हमने लिया हुआ है 2 कप मैदा, और इधर हमने लिया हुआ है 3/4 टीस्पून बेकिंग सोडा, 1 टीस्पून है हमारे पास नमक, हमने लिया है 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल और 3 टेबलस्पून है हमारे पास फ्रेश योगर्ट। और यहाँ पर जो हमने ये मग में लिया हुआ है ये पानी है हमारे पास, और ये पानी हमने लिया हुआ है नीम गर्म पानी हमारे पास है। और सबसे पहले अब हम इसका जो है वो आपको डो बना के दिखाएंगे, और डो बनाने के बाद इसको हमें रखना होगा फॉर 1.5 आवर। इसको सेट करने के लिए हमें रखना होता है। सो लेट्स मूव ऑन टू आवर रेसिपी।